आज के इस ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आप लोग देख के जान ही सकते हैं कि मैं अभी नदी में स्नान करने आया हूँ। देख सकते हैं ये हम लोग का तपकरा का नदी है और काफ़ी सुंदर नज़ारा है। देख सकते हैं यहाँ का सीन बहुत ही सुंदर है। तो दोस्तों अगर इसी तरह आप लोगों को ब्लॉग देखना है तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक बटन करना ना भूलें।